अरे अंकल, ये आप क्या कर रहे हो? मेरी तलवार वाली पेंटिंग को क्यों काट रहे हो? ये तो मुझे राजकुमार मोनू ने गिफ्ट में दी थी मेरे बर्थडे पर। अरे मेरी प्यारी बिटिया रानी, मैं तुम्हारी पेंटिंग को खराब नहीं कर रहा हूँ। मैं तो बस इसके किनारों से एक्स्ट्रा हिस्सा निकाल रहा हूँ ताकि ये और भी सुंदर दिखे। सच अंकल? तो आप इसे बिगाड़ नहीं रहे बल्कि और सुंदर बना रहे हो? बिल्कुल। अब जब वो राजकुमार इसे देखेगा तो बोलेगा, वाह ये तो किसी महल की शोभा बढ़ा रही है। लेकिन बिटिया, मैं इतना मेहनत से काम करता हूँ, फिर भी कुछ बच्चे हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते। सही कहा अंकल। प्यारे बच्चों, अब तो आप समझ ही गए होंगे, मेहनत की कदर करनी चाहिए। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो और दिखाओ अपना असली पावर। और तुम्हारी तलवार वाली पेंटिंग बनके तैयार है। वाह अंकल, आप तो